गाइस उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। हम सभी ठीक है। आज मम्मा और मैं एक और वीडियो बनाएंगे, उसमें हम खाएंगे पिज्ज़ा। तो मैं आपको एक मैजिक करके तो आपको कैसी लगी हमारी लाइट किस तरह की ये डेकोरेशन काफी प्यारी थी। चलो हम अपनी मेल शुरू करते हैं। मुंह में पानी बहुत आ रहा है ये मजेदार है। बहुत मजे आए। ये है चीज पिज़्ज़ा हमारा, ये बहुत मजा है। मैंने ट्राई फर्स्ट टाइम किया। और अपनी फेवरेट सॉस खाते हैं। ये पिज़्ज़ा तो लाजवाब था। उससे हैवी मेरा फेवरेट एक्स्ट्रा चीज पिज़्ज़ा और ऊपर से सॉस भी मेरा फेवरेट। मेरे तो मजा आ गया चीज़ें। अब हम मेरा ट्राई करते हैं। ये भी काफी आपको एकदम मज़ा ही आ गया। मैं आज बस क्योंकि मैंने खाना खाया था पहले, तो एकदम मैं एकदम से प्रोग्राम बनाया था वीडियो बनाने। बाकी मैं आज सुबह खाऊंगा, अपना पेट फुल हो गया। मैं तो बस मम्मा को खा के पहले मम्मा को बताया, मम्मा ने पहले ही ज़्यादा कुछ खाया था। मेरे दोनों में से ज़्यादा ये वाला अच्छा लगा। इसकी टोपी बहुत खाते हैं। माँ को कौन सा अच्छा लगा? नहीं एक होता है ना कि ज़्यादा ये मम्मा को भी ये वाला ही अच्छा लगा। मैं कह रहा हूँ ट्राई कर ही लेते हैं या फिर ऐसे मूड तो ऐसा इतना मैं को ट्राई देखते मम्मा खा रही है माँ भी वहाँ खा रही
मैं बस देखूंगा वो बाकी बात। यहाँ पे हम वीडियो को एंड करते हैं, मतलब होता है यार, किसी का भी होता है और आप, तो हम यहाँ पे एंड करते हैं। ओके, लव यू, बाय बाय, लव यू।